अस्सलाम वालेकुम संगे दोस्तों, क्या हाल है? सारे ठीक ठाक हो? मैं थोड़ा दोस्त मोहम्मद इब्रार और तुसा तकने पे मेरा यूट्यूब चैनल अब्रार टूअर्स यूट्यूब। दोस्तों आज मैं अपने ग्रां मोड़ा पुटिया डोक जाड़ी बिच हाँ। आज मैं तुसा एक ऐसे शख्स ना मुलाकात करासा कि जेड़े कोरोना जैसी मोलक बीमारी विचों होई ते गुजरे, ते इन्हें कोल पुछसा कि कोरोना बीमारी कितनी कुछ खतरनाक है और इसने कोलो किस तरह बचना चाहिए। अगर बिल फर्ज कुसा की कोरोना बीमारी लगी जानी तुसियाँ एहतियाती तदाबीर कह और इसना इलाज किस तरीके नाल कीता जाई सकना। अस्सलाम वालेकुम जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जी। वालेकुम सलाम जी। तुसना ना क्या जी? मेरा नाम जी अमजद फारूक है जी। सुना तलक केड़े ग्रां नाला? मैं पुट्टा मोड़ा डोक जाड़ी रहना जी। ठीक है गया। तुसा कम काज क्या करने हो जी? मैं पेशरे लिहाज नाल उस्ताद हाँ जी, टीचर हाँ इतना गौरमेंट हाई स्कूल पनौड़ी जब्बर, मैं टीचिंग करना पाया। ठीक, टीचिंग करने हो? ठीक। अच्छा, तुसा एक पोस्ट वायरल हुई सी कि तुसा की कोरोना हो गया, तो असं अज उस लिहाज हवाले नाल तुसा कोल आए हैं कि वाकई ये गल दुरुस्त है कि तुसा की कोरोना हो गया सा? बिल्कुल जी, ये गल दुरुस्त है जी। ठीक। कोरोना पॉजिटिव आ गया सी, बड़े पॉजिटिव खाली माड़ा नहीं आया सी, बल्कि माड़ी वालदा ने भी कोरोना हो गया सी, माड़े वालदे ने किसे तक सारा घर ही तकरीबन बैठ जा गया सा। जी जी। ठीक ठीक। एक किस तरह से कोरोना आया जी? सर कोरोना जहर है, एक वायरस आ, वायरल बीमारी है। ठीक। ये इतना दे सकने किस तरह होया, मगर है कि जल्द ये हुई है, मगर एक शायद ये वजह यह कि सड़ा जो कोरोना हूँ वायरस आ, ਇਹ ਬਾਹਰੋਂ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਨਰ ਲੋਕ ਇਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਜ੍ਹਾ ਸੁਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਮ ਹੈ। ਠੀਕ ਠੀਕ। ਬਾਹਰੇ ਨੇ ਬੰਦੇ, ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ? ਜੀ ਓਵਰਸੀਜ਼, ਮਗਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਭ ਕੁਛ ਕਿ ਮਿਲੋ ਤੋ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਫਾਇਦਾ ਜ਼ਹਿਰ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਹੀ ਸਕਣਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਾਇਆ? ਸਰ ਇਲਾਜ ਜਿਹੜਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਆਇਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਕਲੀਨਿਕ ਗੁਜਰ ਖਾਨ ਗਏ ਹਾਂ, ਖਾਲਦ ਹਸਪੀਟਲ, ਠੀਕ, ਚੁਹਿ ਗਏ ਹਾਂ, ਡਾਕਟਰ ਲਾਡਲੇ ਸਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਹਸਪੀਟਲਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਗਏ ਹਾਂ। ਠੀਕ। ਅਤੇ ਟੈਸਟ ਵਗੈਰਾ ਕਰਾਇਆ ਨੇ? ਜੀ ਟੈਸਟ ਕਰਾਇਆ। ਉੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਲਈ ਗਿਆ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਹੋਈ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਹਮਣਾ ਕੀਤਾ? ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਖਾਣਾ ਛਾਣਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਣ ਰਹੇ ਹੋ? ਸਰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਮੌਲਕਪਣਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਟੇਸਟ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਠੀਕ। ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਇੱਕ ਸਮਝ ਕਰੋ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਮਾਰਕ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੀਰ ਲੈਣੇ ਨੇ ਮੁਤਰਾ ਦਫ਼ਾ ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ। ਠੀਕ। ਔਰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਦੌਰਾਨ ਉਸਨੂੰ ਕਿ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਦੀਦ ਲੋੜ ਹੋਣੀ ਤਵਨਾਈ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ। ਤਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਬੜਾ ਵਾਲਾ ਬੰਦੇ ਕਿ ਫਿਰ ਮੈਂ ਖਾਣਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੀ ਖਾਧਾ ਤਕਰੀਬਨ, ਵੀਕਨੈਸ ਹੋ ਜਾਣੀ। ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਅਲੱਗ ਕਰੀਏ ਦੱਸਣੇ? ਸਰ ਜੀ ਅਸਾਂ ਦਿਹਾਤੀ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਚਾਰ ਪੰਜ ਕਮਰੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮਕਾਨ ਹੋਣੇ। ਠੀਕ ਹੈ। ਲਾਗ ਬਸ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਘਰਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾ ਮਤਲਬ ਕੁਆਰੰਟੀਨ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਘਰ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਕਿ ਸਾ ਮਿਲਣੇ ਜੁਲੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੋ ਮਾੜੇ ਵਾਲਦ ਕੀ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਵਾਲਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਵਾਲ ਪਤਾ ਕੋਣਾ ਜਾਣੇ ਸੀ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਕੁਝ ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਨੇ ਉਸ ਵਕਤ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਮੌਤ ਨਹੀਂ, ਕਸ਼ਮਕਸ਼ ਚਲੇ ਗਏ ਹਾਂ, ਉਸ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਕਿਆ ਫੀਲ ਕਰਨੇ ਸੀ ਪਏ ਕਿ ਜਾਨ ਵੀ ਜਾਈ ਸਕਣੀ ਜਾਂ ਕਿ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿਤਨਾ ਇਤਨਾ ਸੀਰੀਅਸ ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ? ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦਾ ਸੀਰੀਅਸ ਕਿੰਨਾ ਜੀ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਕੀ, ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣਾ ਆਪ ਦੱਸਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ। ਮਗਰ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਤਨੀ ਮਾਯੂਸੀ ਨਹੀਂ ਤਾਰੀ ਹੋਈ ਮੌਤ ਨਹੀਂ, ਮਗਰ ਇਸਦੀ ਤਕਲੀਫ ਬਹੁਤ ਸ਼ਿੱਦਤ ਸ਼ਦੀਦ ਸੀ। ਠੀਕ। ਮਗਰ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਜਾਨ ਲੇਵਾ ਹੋ ਸਕਣੀ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਆਦਾ। ਠੀਕ ਠੀਕ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਰਿਕਵਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ, ਫੇਫੜੇ ਬਹਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ, ਉਹ ਆਖਰ ਡੈਥ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ। ਬਸ ਇਸ ਨਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣਾ ਕੀਤਾ, ਬੜੀ ਸੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸਾਂ? ਜੀ ਜੀ। ਤੁਸਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਟੈਸਟ ਕਰਾਇਆ? ਜੀ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਟੈਸਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਾਇਆ। ਠੀਕ ਠੀਕ ਹੈ। ਮਗਰ ਇਹ ਕਿ ਉਸਨੇ ਸਿਮਟਮ ਸਭ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੋਈ ਆ, ਲਾਮਤਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਹੋਣੀਆਂ ਸੀ ਹੁਣ ਖਤਮ ਹੋਈ ਗਈਆਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਭ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੋਈ ਆ। ਯਾਰ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਟੈਸਟ ਵੀ ਕਰਾਈ ਕਰੋ ਇਸ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਤੁਸਾਂ ਕਿਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨੇ ਹੋ ਪਏ? ਸਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰ ਫੀਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਦੌਰਾਨ ਤੁਸਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹਰ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਠੀਕ। ਤਾਂ ਦੂਸਰਾ ਖਾਂਸੀ ਇੰਤਹਾਈ ਸ਼ਦੀਦ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ। ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਨਾ, ਇਤਨੀ ਲੰਮੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕਣਾ ਸਰ। ਠੀਕ। ਇਤਨੀ ਗੱਲ ਕਰ ਮੇਰਾ ਸਾਹ ਫੁੱਲੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰੀ ਜਾ। ਕਾਫੀ ਬਿਹਤਰ ਹੈਗੀ ਤੁਸੀਂ? ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਜੀ, ਕਾਫੀ ਜੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਕੰਪਲੀਟ ਠੀਕ ਹਾਂ ਸਲਾਮ। ਅੱਛਾ, ਕੁਝ ਲੋਕ ਆਖਣੇ ਜੀ ਕਿ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਥਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਐਵੇਂ ਇੱਕ ਡਰਾਮਾ ਜਿਹਾ ਬਣਿਆ ਵਾ, ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਆ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇ ਸੋ?
सर ये तो एक साड़ी नलायकी आखी सकने जहालत आखी सकने गल है ठीक है ठीक ए जड़ी ए त्री लहर ही ना करोने नी ए इतनी शदीद ही कि तकरीबन हर ग्रह जड़ा ना करोने ने मरीज जड़े वो मौजूद है ठीक हो गया। हाँ अच्छा जिस टाइम बंदे की करोना हो जाना केड़ी केड़ी अलामत जहर होने की पैनिया कि बंदा खुद फील करी कि ना कि मैं क्यों लगना कि करोना लगी गया। सर करोने ने जड़िया मैन अलामत ही ना इसने एक तो सबसे मेन लामत ही कि तुसने जड़ा गला है ना ठीक ये पवन जाना है ठीक तुसने टेस्ट गायब हो जाना ये दुई बड़ी लामत ही त्रीया तुसने खांसी होती जब तुसने खांसी भी आए समझो कि उसका सुना करोना क्लाइमैक्स पर है पीक पर है ठीक ठीक है त्रीया तुसने पूरा लंबा साह निकली सकने ठीक छोटे सांस पूरा ब्रीथिंग कर रहे हो ये सुने कर सकने खत्म हो जाए बिल्कुल तुसने सांस छोटे हो जाने। अच्छा कुछ इं जी अलामत बंदे की जहर होने लगी पैन कि मिकी खांसी भी है मिकी बुखार भी है उसने सुबह में लंबा सांस भी ना गिनी सकना तो बंदे की क्या करना चाहिए डॉक्टर ने रजू करना चाहिए या अपने आप की बाकी बंदे को अलग करना चाहिए। सर डॉक्टर नाल भी लाजमी रजू करना चाहिए ठीक है डॉक्टर ज़रा को एडवाइस कर सी दूसरा अपने आप की अगर अलग कर सकना तो बेहतर अलग कर बाकी इसनी जड़ी है ना ये इस बीमारी नहीं के खूबी है आखी सकने हो या इस तरह एक अमल आ ये तकरीबन 15 दिहाड़े तुसा नाल सही च मुट्टी रहनी 15 दिहाड़े बाद अगर तुसा इम्यून सिस्टम ठीक है ना सो ऑटोमैटिकली रिकवर करना शुरू करी जाने जबरदस्त। अच्छा करोना ने हवाले नाल तुसा बाकी लोगों के क्या मशवरा देना चाहते हो कि इसने बचो बिल्कुल एहतियात करो कि बीमारी वाकई बहुत ही खतरनाक है सर, इसने बचो करोना ने हवाले नाल बाकी लोगों की ये ऐसा मशवरा दसा कि एक तो एहतियात करा ठीक मेल जोल लोगों ना जरूर रखा मगर फासला रखा मास्क ना इस्तेमाल करा ठीक है जी घर जी लक्षण पहले हाथ धोने से बाद बाकी छोटा बच्चा है उसकी चाण वगैरह यानी कि इस तरह सारी हिफाजती तदाबीर इख्तियार करा। जबरदस्त। अच्छा अपनी पाकिस्तानी गवर्नमेंट जड़ी है इसने नाम पर तुसा कोई पैगाम देना चाहो अपनी पाकिस्तानी गवर्नमेंट लॉकडाउन ने हवाले नाल या एसओपीस ने हवाले नाल ये पैगाम है जी कि जहर कोई बीमारी है वो लोग तो नहीं उसी कंट्रोल कर रहे हैं हुकूमत ही कंट्रोल कर रही हैं तो हुकूमत ने यह जिम्मेदारी बनी कि वैक्सीन ने जल्द और दस्तियाबी मुमकिन बनाया और सस्ती है यानी कि हर आदमी आराम नाल वैक्सीनेशन कराई सके टीका जबरदस्त। बाकी कोई तुसा अपने परदेसी भाइयों वास्ते कोई पैगाम देना चाहो सारे चैनल परदेसी भाइयों वास्ते यह पैगाम है जी तुसा मेहरबानी करी पाकिस्तान च मेरे फिलहाल ना छो सो इत्थे तुसा की वैक्सीन नहीं मिलनगी एडी पहली सो उत्थे अगर वैक्सीन कराई है फिर पाकिस्तान आ जाओ ठीक है नहीं तो बेहतर आ दियारे गैर च रही तो पाकिस्तान खाली पैसे ही पेदे गुजारा करो के जिचर इस बीमारी को जान छुड़कनी है। बड़ी मेहरबानी मास्टर साहब मैं थोड़ा बड़ा शुक्रगुजार हाँ कि तुसा अपना कीमती वक्त जरा दिता और जड़िया मिगी गल्लां दसियां एक डॉक्टर को भी नहीं मिली सकदियां कि जड़िया कि एक मरीज को भी मिली सकदियां उसकी वजह है कि मरीज जड़ा इस बीमारी विचों गुजरिया होना वो सारे उसकी प्रोसेस पता होना है कि अलामत जहर होनी इस एहतियाती तदाबीर कहियाँ कि किस तरह तुसा मतलब करोना बीमारी में चले गए सो तुसा ठीक हो गए हो ये गल्लां तुसा ने मुँह में मैं सुनना चाहना सा तो अपने नाजरीन की दसना चाहना सा तो मैं तुसा बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना। तो दोस्तों आज करोना ने हवाले नाल जितनिया भी डिटेल दिती गई एक करोना ने मरीज से उसने विचों ओई ते गुजरे अलहमदुलिल्लाह इस टाइम ठीक है। तो अपने दोस्त मोहम्मद इब्रार की इजाज़त दियो अल्लाह हाफिज़।